जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरे बड़े बुजुर्गों, मेरे मित्रों, दुर्गा आयुर्वेदा में आपका हार्दिक स्वागत है। हम सभी कोई ना कोई बीमारी से ग्रस्त रहते हैं, तो आज मैं लेकर आई हूँ एक ऐसा टॉपिक जो अक्सर लोगों को तकलीफ होती है। जब भी सीजन चेंज होता है, हमें जुकाम और खांसी घेर लेते हैं और जुकाम खांसी के कारण हमें बुखार भी आने लगता है और कई बार तो ऐसा होता है कि 2-2 3-3 महीने तक हमें जुकाम और खांसी ठीक ही नहीं होते। तो जब भी ऐसी समस्या लगे, जुकाम खांसी हो रहा है, तो हमने देखा है जब जुकाम खांसी होता है तो लोग नींबू, संतरा ये चीज़ें खाना बंद कर देते हैं। कहते हैं दही हम खाएंगे, नींबू खाएंगे तो इससे हमें जुकाम और बढ़ जाएगा। ठीक उल्टा होता है। आयुर्वेद कहता है विटामिन सी होता है दही में, विटामिन सी होता है संतरे में, विटामिन सी होता है नींबू में, विटामिन सी हर खट्टी चीज में होता है। आप जितना ज़्यादा सेवन करते हैं उतना ज़्यादा आपकी पावर बढ़ जाती है और आपका जुकाम, खांसी, बुखार ये सब चीज़ें नहीं होती हैं। अगर आपको जुकाम हो गया है, खांसी हो गई है, तो आप नींबू लेना शुरू कीजिए। और नींबू ऐसे नहीं लेना है। 1 चम्मच पिसा हुआ जीरा लीजिए, उसमें 1 नींबू निचोड़ लीजिए। उसको आप सुबह ले लीजिए या दोपहर में, शाम को ले लीजिए। कम से कम दिन में 2 बार लीजिए। 1 चम्मच जीरा और 1 नींबू का रस आप ले लीजिए और ऊपर से गुनगुना पानी ले लीजिए। अगर गुनगुना पानी आपको अच्छा लग रहा है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं लग रहा है तो भी हल्का गुनगुना लेंगे तो ये फायदा करेगा। आप देखेंगे आपका 2 दिन के अंदर खांसी बंद हो गई है और जुकाम में भी राहत मिल गई है। 2 दिन के अंदर, 3 दिन के अंदर जुकाम पूरी तरह ठीक हो जाएगा। आपको बहुत अच्छा लगेगा, अच्छा फील होगा। कोई भी एलोपैथिक दवा आपको नहीं लेनी पड़ेगी। तो आज के लिए एक छोटा सा हमने उपाय बताया और ऐसा उपाय है ये जो सभी को काम आएगा। जुकाम खांसी हम सभी को होती है। जब भी सीजन चेंज होता है हमें सभी को जुकाम खांसी होती है। और तो जुकाम खांसी में आप ये करके देखिए। अगर आपको फायदा मिलता है तो कमेंट करके अवश्य बताइएगा और लाइक कीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे उतना ज़्यादा लोगों को लाभ मिलेगा। और कोई कमी लग रही हो, कोई आपके मन में भ्रम हो तो वो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं डेली कोई ना कोई वीडियो डालती हूँ। आपकी हेल्थ को लेके होती है, आपके बेनिफिट के लिए है, आपकी सेहत के लिए है। और अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा। इसी के साथ हम वीडियो को विराम देते हैं। जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। शुभ रात्रि, टेक केयर, बाय।